क्या आपको पता है कि हेजहॉग के बच्चे जन्म लेते ही अपनी मां को कांटों से घायल नहीं करते? इसका कारण बेहद दिलचस्प है। हेजहॉग के नवजात बच्चे जन्म के समय तेज कांटों के साथ नहीं, बल्कि एक मुलायम त्वचा की पतली परत से ढके हुए पैदा होते हैं। उनके असली कांटे उसी नरम परत के नीचे छिपे रहते हैं, जिससे जन्म के दौरान मां और बच्चे दोनों सुरक्षित रहते हैं। जन्म के कुछ घंटों बाद ये परत धीरे धीरे सूखने लगती है और छोटे छोटे कांटे बाहर निकल आते हैं। यही प्रकृति का अद्भुत सुरक्षा तंत्र है, जो इस नन्हे जीव को जीवन की शुरुआत से ही सुरक्षित रखता है। ऐसे ही अनोखे और हैरान कर देने वाले जानवरों के फैक्ट्स के लिए वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।